विदाना ने क्रोध के है बड़ी प्रचंड अग्नि, जो मन दठ के तन भी राख कर दी है ए प्रबल अग्नि क्रोध ता थोड़ा बहुत पशु पक्षियों मिलता है लेकिन क्रोध की यगन मनुख बड़ी प्रचंड है बड़ी प्रबल है क्रोध दैवी गुणा साड़ के राख कर देता है स्वा कर देता है क्रोधी मनुख के अंदर कोई गुण गह नहीं जाता दरअसल क्रोध उत्पत्ति का कारण मनुख एक स्पष्ट है कि कामनामा का वेग है काम का कामना वासना कामना धन कामना सता की सता दी कामना एक कामना अहंकार की कामना धन की कामना एक कामना लोभ की कामना वाशना की कामना एक कामना काम वासना है जिस की तृप्ति हो जाए जो लोग पूर्ति सहायक हो मददगार हो अहकार पठे पावे तो मेरा प्रतीत हों उसते बो आन लग चंगा लगता है पर जो वासना पूर्ति रोक खड़ी कर दे लोग पूर्ति रेच दीवार बन जाए अहंकार सदा प्राप्ति ले रस्ते रोड़ा बन जाए तो फिर उस क्रोध आ जाता है क्रोध उस वक्त पैदा होता है जब वासना अतृप्त रह जाए लोग अतृप्त रह जाए अहंकार अतृप्त रह जाए और जिस महसूस हो वासना अतृप्त रह गई है लोग अतृप्त रह गए अहंकार अतृप्त रह गए बस उसी ती प्रबल करोड़ उसे नबा जाने जी करता है वेजा जी करता है पर जो मददगार हो सहायक वासना पूर्ति धन संपदा की पूर्ति पूर्ति दे बहुत प्यारा लगता है मोह आ जाता है उसके उन सीने जी करता है तो क्रोध की है अतिरिक्त वासना क्रोध की है अतिरिक्त लोग क्रोध की है अतिरिक्त अहंकार विद्वान का कथन है अगर क्रोध है तो किसी और दुश्मन भी लोड़ नहीं दुश्मनी भी खान है क्रोध दया है प्रेम है ਸੇ ਮਿੱਤਰ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿੱਤਰਤਾ ਦੀ ਖਾਣ ਹੈ ਦਇਆ ਔਰ ਪ੍ਰੇਮ ਗ੍ਰੋਧੀ ਤੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਤੱਕ ਨੂੰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਪਹਿਮੀ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਕੱਖ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿੱਤਰ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਰਾਖਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿੱਤਰ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਗ੍ਰੋਧੀ ਮਹਾ ਮੂੜ ਹੈ ਪਹਿਮੀ ज्ञानी है सियाणा है सूजवान है सुचेत है तभी तो कहने क्रोध पैदा ही अचेत अवस्था तो अंदर है उर्दू की कहावत गुस्सा बेवकूफी से शुरू होकर पश्चाताप पे जाके खत्म हो जाता है क्रोध अगर एक मेंबर एक सदस्य प्राणी पैदा हो जाए तो सारा घर महाभारत का अखाड़ा बन जाता है घरेलू घर कलेष पर यही परिवार जे पूरे का पूरा किधरे क्रोधी हो जाए तो सारे महले महाभारत बना दें किधरे सारा महला क्रोध के अगन प्रचंड अगन में जलन लग पाए तो फिर देख है ये पूरा महला सारे शहर में जला के खाक कर सारा शहर महाभारत बन जाता है इसी तरीके एक मुल्क का क्रोध किसी मुल्क प्रति जंग का कारण बन जाता है और थोड़ा थोड़ा करके जब सारी दुनिया का क्रोध यकजा होंगे कट्ठा होगा उदो ही विश्व युद्ध होता है वर्ल्ड वार होती है एक सख महाभारत नहीं सारी दुनिया महाभारत बड़ा भारी विनाश होता है मनुखता हर पासे कबर ही कबर हर पासे शमशान ही शमशान सिर्फ शहर के एक कोने दिश शमशान घाट नहीं सारी दुनिया शमशान घाट बन जाती है क्रोधी अगन है सारी मनुखता जला के खा कर दे क्रोध अगन विद्वान ऐसे भी और प्रत्यक्ष दिखाई भी देता है कि खूबसूरत फुलज करो कठोर होगा इना कठोर और करो बीजा अनुकूल धरती मिल जाए वातावरण मिल जाए मौसम मिल जाए तो इसी कठोरता कोमलता झलकन लग है इसी क्रूपता डे निगंध चारों पासे सुगंध फैलण लग में कठोर से बीज लेकिन इस विचो कोमलता निकल सकती है शक्ति है तो क्रोध है शक्ति है तो दया है शक्ति है क्रोध है शक्ति है तो प्रेम है तो क्रोध एक बीज की है, क्रूप से, कठोर से, लेकिन बीज है अस् देखते दे कि धार्मिक मंदिर पूजा सथलांच लोग फुल अर्पण करते हैं पुष्प भेट करते हैं अगर कोई तारकिक मनुख बीटिया पत्थर चुक ले आवे सतगुर भेट करे मंदिर दे चढ़ावे लोगी कह मूर है ना दान है ना समझ है पागल है पर तारकिक तर्क खड़ी कर दे अगर फुल भेट हो सकते हैं तो पत्थर क्यों निभेट हो सकते पुष्प चढ़ाए जा सकते हैं तो यह कंकरेटिया नजरानों वजो पेशा जा उसकी तर्क का समाधान इंज करना पड़ेगा। पत्थर करूप है पत्थर निर्गंध है पत्थर कठोर है फूल कोमल है फूल सुगंधित है फूल सुंदर है सुंदरता नजराने वजह भेंट की जा सकती है कोमलता सुगंध अर्पण की जा सकती है कठोरता करूपता निर्गंध नहीं फूल धर्म मंदर देवत्या शिंगार बनते हैं बन शोभा बनते हैं धार्मिक मंदिर की पर जो स्वयं फुल भी तरह हो गए, अपने मन फुल तरह कर दें परमात्मा के दे कंठ का ओहार बन जाता है उसकी दुनिया महान हो जाती है उसके शिंगार बन है धर्म का जो कोमल हो गया है सुगंधित हो गया है कोमल हो गए सुंदर हो गए सुगंधित हो गए क्रोध ही कोमल हो सकता है क्रोध सुगंधित हो सकता है क्रोध बहुत वीडी सुंदरता अपने पैदा कर सकता है बीज है मूर्ख इस बीज में अपने कोल रख इस बीज लीज बस यही है अपने प्रभु समर्पित करना नाम भी जोड़ना क्रोध नरिया यही मन दया भर जाता है स्वपन स्वप्पन भर जाता है अत्यंत है वाल -वाल खत्म करने का यही इलाज है प्रभु चिंतन प्रभु चिंतन मन जोड़ना सार कितावली करता बहुत सुंदर कहता है कि धर्म पैदा है धर्म नष्ट कि आखिर धर्म धर्म दया आ जाती है धर्म संजम आ जाता है धर्म संतोख आ जाता है धर्म के सारे दैवी गुण आ जाते हैं शील संजम आ जाता है ये धर्म किस तरह पैदा होता है और यह धर्म किमें विनिष्ठ आस आंदा है तो सार कितावली का करता इंज लिखता है उपजे धर्म वाक सत्य कर अत कर दान कर धर्मित रसना प्रभु का नाम ले आइए उस सच रचन करिए उस मन जोड़िए धर्म पैदा ਧਰਮ ਦਾ ਬੂਟਾ ਅੰਕ੍ਰਿਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਹ ਪਰਉਪਕਾਰ ਕੀਤੇ ਆਂ ਦਾਨ ਬਨ ਕੀਤੇ ਆਂ ਧਰਮ ਦਾ ਇਹ ਬੂਟਾ ਸਜ ਜਿ ਸਜੇ ਵੱਧਦਾ ਹੈ ਉੱਠਦਾ ਹੈ ਇਸ ਤਿਤ ਧਰਮ ਖਿਮਾ ਕੇ ਸੰਗਮ ਧਰਮ ਦਾ ਬੂਟਾ शमा दे आश्रय हि टिके रहे कोमल बूटे गिर ना जान ठहे ना जान तूफानी हवावां उना दिया जणा ना पुट देन तो सहारा देना पेंदा दे, है कोमल बूटियां नु किसे सोटी दा किसे दीवार दा तो शमा दी सोटी नाल शमा दे सहारे खेमा दे सहारे धर्म का बूटा रोज रोज बदला है उच्चा है उच्चा इस ते धर्म के संगा धर्म क्रोध कर हो तेभंगार्न मात्र क्रोध कर धर्म का बूटा जल के खाक हो जाता क्रोध ऐसी अगन पता नहीं कितने दिना तपस्या तो जला के रख दी कितने साधना कितने दिना, दिना पर वाकई अगर एक बूटा छे महीने साल सिंच के कीता है। बस एक चिंगारी उसमें भस्म कर सकती है क्रोध की क्षणक अगन छोटी जी अग्नि अग्निताए पैदा धर्म नष्ट करके रख दे क्रोध वास्तविक मूर्खता की बुनियाद खड़ा होता है क्रोधी ही नहीं हो सकता क्रोध बारे कुछ होर जानकारियां इस तरह द जर्मन की गल है एक मां बच्चा ले आइए डॉक्टर को मुर्दा रोंदी, चीख दी। डॉक्टर भी हैरान है जद मर ही चुके है तो मेरे को लिया का मतलब जद खत्म ही हो गया फिर यह रोंदी हुई क्यों ले आई है डॉक्टर कहते इतना है रोदी हुई बिलख दी ममता है हां मर गया ठीक है, है पर मैं इस वास्ते ले आई है क्यों मरिया है कि मर है, है? मैनु कुछ कारण नहीं दिखाई देता अच्छा तो इस वे आई है ਡਾਕਟਰ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਸਿਆਣਪ ਨਾਲ ਜਾਂਚ ਪੜਤਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਇਹ ਦਸ ਕਿਵੇਂ guzreya ਕਦਮ guzreya ਬਸ ਮੇਰੀ ਗੋਦ ਦੇਸੀ ਮੇਰਾ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦਿਆਂ ਹੀ ਪੀਂਦਿਆਂ ਇਸੇ ਰਸਟ ਬੈਠਾ ਕਦਮੋਂ ਹੀ तो मतलब होया तेरा दूध पीद्या पीद्या मर गया क्या दसेंगी जिस वक्त तू इस बच्चे को दुध पिला रही तेरी मनोदशा की से? तेरी मानसिक हालत की सी मां कहती है मेरा ते पति झगड़ा चल रहा बहुत उच्ची बोलचाल चल रही थी ये बच्चा विचार रोन लग मैं पैं दुध पिला पर गाली गलो सा मैं क्रोध नाल उबली हुई तो डॉक्टर ने कहा ए बेबी तू तो इस बच्चे दूध नहीं पिलाया जहर पिलाया जब तू तो क्रोध न उबली क्रोध करके तेरिया शरीर ग्रंथियां ने जहर उबलनी शुरू की थी। गंढा चो जहर निकली तो खून हुई तो दुध विच लेन हुई तो बच्चे जहरीला रूप मिलाया तेरे क्रोध करके जहरीला हो गया तेरा दुध इसका मतलब है क्रोध जहर है और सारे शरीर जहरीला कर देता है पर इस तल्ट तो भी हो सकता है अगर शरीर जहर नाल भर सकता है खून जहरीला हो सकता है तो खून अमृतमय हो सकता है शरीर अमृतमय हो सकता है परम भगत श्री नामदेव जी महाराज का फरमान दस बैरागन रागन बस कि पंचों का मिटना सत्तर दोए भरे अमृत सरे बिख को मार कढ़ा पाछे बहर नयावन पाऊं अमृत बाणी घटते उचरों आतम को समझाओ ए दस इंद्रे मैं काबूच कर ले पंज विषयों का नामो निशान मिट गया वासना अहंकार इो निशान ही मिट गया है शरीर आयुर्वेद की पद्धति दे मुताबक बहत्तर मोटिया नाड़ा ने सत्तर दो बहत्तर जिन्होंने खून व्डे रूप गर्दिश करता है और उस छोटी छोटिया तंतुआ नशा मिलता है लेकिन मूल रूपिया नाड़ा एक बहत्तर है भगत जी कह रहे हैं नाड़ा इन्होंने खून गर्दिश नहीं कर रहा अमृत गर्दिश कर रहा मेरा खून खून नहीं रहा अमृत हो गया और जब खून अमृत हो गया तो बोल अमृतमय हो गए अमृत बाणी घटते उच्चरों आत्म को समझा जे खून अमृत हो गया तो दृष्टि अमृतमय हो जाती है बोल अमृतमय हो जाते हैं रोम रोम दे चो अमृत दिया तिरंगा निकल दिया इसमें शायरे मशरक डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने बड़े आलमाना ढंग न इंज बयान किया फूल घर चाहे तो गुलिस्तान बन जाए इन बूंद घर चाहे तो तूफान बन जाए एक फूल घर चाहे तो गुलिस्तान बन जाए एक गर्चा है तो तू पां बन जाए एक खून के कतरे में वो तासीर है एक कौम की तवारीख का अनुमान बन जाए एक बूंद खून दी एक कतरा खून उस दे सही ढंग का उछाल आ गया समुची कौम दी तवारीख का इतिहास का सिरलेख बन जाता है सिरमौर बन जाता है खून है, प्रभु चिंतन जो पवित्र तिरंगा मन में अंदोलित कर मन का यही वेग शरीर को प्रभावित करता है खून प्रभावित होता है पावन हो जाता है ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਖੂਨ ਕਹਾਵਤਾਂ ਤੇ ਖੂਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਕਈ ਨੇ ਇਸ ਦਾ ਦੇਖੋ ਖੂਨ ਨਹੀਂ ਪਾਣੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਖੂਨ ਨਹੀਂ ਠੰਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਦੇ ਖੂਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗਰਮਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਇਸ ਦੇ ਖੂਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਲਾਲੀ ਨਹੀਂ ਪਾਣੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਕਹਾਵਤਾਂ बिल्कुल सही है बिल्कुल उम्र दे बद अगर प्रेम वधे दया वधे तो समझना चाहिए है जीवन लाभ की तरफ जा रहा है नफा हो रहा है पर उम्र दे बदद अगर क्रोध बढ़ता जा रहा है क्रोध बढ़ता जा रहा है जीवन काटे जा रहे हैं, जिंदगी अजाई जा रही है अक्सर ऐसा देखने के उमरद क्रोध ही बदता है क्यों रोज रोज नवी नवीं ख्वाहिशा नवी इच्छा हर नवा दिन किसी नवी इच्छा पैदा करता है पुरानिया ख्वाहिशा पूरी नहीं आदि ਨਵੀਆਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈਆਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਦਾ ਇਹ ਜਮਾਅ ਇਛਾਵਾਂ ਦਾ ਇਹ ਇਕੱਠ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਗਿਲਿਆਂ ਨਾਲ ਭਰਦੇ ਨੇ ਸਿਕਿਆਂ ਨਾਲ ਭਰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਖਾਹਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਦਾ ਕਾਰਨ ਫਲਾ ਹੈ ਫਲਾ ਹੈ ਫਲਾ ਹੈ और इस तरह अधूरिया कामना, अधूरिया इच्छाव क्रोध में स्वभाव चिड़चिड़ापन चलते हैं है, चल है, चिड़चिड़ापन और यही चिड़चिड़ापन एक करो सारे परिवार का दुश्मन बन बैठते हैं और सारा परिवार ਇਸ ਤੋਂ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਕੋਲ ਬੈਠ ਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਲ ਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇਹ ਅਧੂਰੀਆਂ ਕਾਮਨਾਵਾਂ ਕਰਕੇ ਕ੍ਰੋਧ ਕਾਸ਼ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਇੱਕ ਮਹਾਨ ਗੁਣ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਗਲਤ ਖਾਇਸ਼ਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਚੰਗੀਆਂ ਪੂਰਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਰਜ਼ਾ ਦੇ ਚ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿਣ ਦੀ ਬਰਤੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਵਕਤ ਮਨੁੱਖ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਧੰਨਵਾਦ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਅਗਰ ਗਿਲੇ ਤੇ ਸ਼ਿਕਵੇ ਵੱਧਦੇ ਜਾਣ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕ੍ਰੋਧ ਵੱਧਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਵੱਧਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਧੰਨਵਾਦ ਤੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦਾ ਬਾਹ। ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ क्रोध में शांत कर दे। सिर्फ शांति नहीं करता खत्म कर देते विनिम्र मनुख हर वक्त धनवाद नरे हुए और हर एक प्रति धनवाद नरे हुए परमात्मा का धनवाद करता है परमात्मा की कृत का धनवाद करता है ये प्रभु तो सूरज बन के मैनू चानना दे रहे हैं।